बहुत तगड़ा आदमी है। हाँ, तगड़ा आदमी है। तनो तनो हाँ, जोर लगाओ। अभी ये लाइट बना रहा है। ये एक इसमें 100 रुपया लिया है। 1 2 3 6 थू लगा रहा हूँ दोनों साइड की। मारी से तो शुरू करो ना हाँ क्या बोल सभी था क्या सभी नहीं उनसे में होगा। वाह बहुत तकड़ा है रे। हाँ बहुत तकड़ा है तेरे को। ऐसे करेगा ना। चलो हाँ ये लड़का बहुत तकड़ा है। हाँ बाप रे वाह टायर निकाल दिया है। चलो हाँ ये भी निकालो। अच्छा धीरे निकालो। हाँ ये तो बहुत अच्छा मिस्त्री है। वायरिंग का जो पुलाई से काम मिस्त्री हो। अभी आ गया मिस्त्री आ गया। लाल चुली है। आदिवासी नहीं है तो पहलवान है तो नहीं तो रोम लगा जूस है। हाँ रोम का जूस है। रोम का नहीं है ये चाय का जूस है क्या? हाँ इधर का जूस है। निकला अभी निकला है। निकल गया। ऐसे फेस दिखा भी दे एक बार। फेस दिखाओ। वायरिंग मिस्त्री देखो ना भाग रहे नहीं भाग रहे। अभी ये लाइट बना रहा है। ये एक इसमें 100 रुपया लिया है। ये भी 1 2 3 6 थू लगा रहा हूँ दोनों साइड की। 3 करके। अभी देखो ये फिर आ गया हम लोग का टायर मिस्त्री। अभी टायर लगाने वाला है। देखो बहुत तगड़ा आदमी है। तगड़ा आदमी है। कभी रास्ता में उनसे उसको बुलाइए। ये वायरिंग मिस्त्री बहुत अच्छा है। बड़ा मेडिकल में है और अभी इधर है। कहाँ खराब होगा वो अच्छा से बना देगा। दीमापुर कोहिमा आने से रास्ता खराब होने से उसको बुलाइए। हाँ कैसा वायरिंग बना देखो। अभी लाइट फिटिंग कर रहा है। ये है दुकान हम लोग का दुकान बड़ा मेडिकल में है। देखो दोस्तों इस साइड में तो कंप्लीट हो गया है। उस साइड में बना रहा है अभी। इस साइड में तो हो गया। लाइट जला रहा है अभी। देखो नया 4 थू लिया है। अभी टायर लगाया हुआ है अभी। सेल्फ डायनामा का दुकान है। बैटरी भी मिलेगा हमें। देखो ये अंदर में बैटरी है। बैटरी चार्जिंग किया है और यहाँ में है। देखो ये दुकान है उन लोग का। दुकान का बड़ा मेडिकल में है। मशीन से टाइट कर रहा है। देख चीजें टाइट कर रहे हैं अभी। हाँ मशीन और आदमी जो ठीक मिला है पूरा टाइट हो गया है। अभी हम चारों टायर लगा लिया। अभी तो टेंशन नहीं है। थोड़ा 4-5 महीना तक तो टेंशन नहीं है। 4 टायर लगा लिया है और अभी वायरिंग भी लगा रहा है। देखो यहाँ पे है। तनो हाँ जोर लगाओ। तनो अभी लाइट बना रहा है आगे का भी।
भीतर में जाओ भीतर है ये मिस्त्री है इधर। ये ऊपर है क्या हाँ, क्या क्या मुख में डाला है बोलो। मुख में डाला है हाँ, पत्ता एक और तमुल। पत्थर किंतु हाँ, और चुना के साथ चुना के साथ। अभी हो गया, कार 700 बना लिया, वायरिंग भी बना लिया है। अभी हम निकलना है। अभी तो ख़त्म हो गया, टायर भी 4 ठो लगा लिया, उसके बाद वायरिंग काम भी कर लिया है। अभी जा रहा हूँ दोस्तों।